नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो ज्योत्ना पवार या यूट्यूब चॅनलमध्ये आपल्या सर्वांची मनापासून स्वागत आहे आज आपण इयत्ता आठवीच्या वर्गाची हिंदी या विषयाची द्वितीय घटक चाचणी प्रश्नपत्रिका उत्तरांसहित अभ्यासणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण वीस गुणांची आहे पहा विद्यार्थी मित्रांनो जर तुम्हाला आठवीच्या वर्गाच्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका अभ्यासायच्या असतील तर आपल्या डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये इयत्ता आठवी प्रश्नपत्रिका प्लेलिस्ट देण्यात आलेली आहे ती प्लेलिस्ट पाहा आणि इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिकेंचा देखील सराव करा प्रश्न पहिला निम्नलिखित पठित परिच्छेद पडकर सूचनानुसार कृती त्या ठिकाणी उतारा देण्यात आलेला आहे तो व्यवस्थित वाचायचा आहे आणि पुढची कृती पूर्ण करायची आहे कृती क्रमांक एक उत्तर लिखीए एक गुणासाठी आहे द्वारा दी गई चेतावणी उत्तर डॉक्टर को बुलाऊ दंत चिकित्सक एक एक को बाहर कर देगा मुझे तो भी नाही और तुम सब बाहर दिखाई दोगे कृती क्रमांक दो विधानो के सामने सही या गलत लिखिए एक गुणासाठी आहे हा प्रश्न पा व्हिडिओला घाई होत असेल तर व्हिडिओ थांबून प्रश्नपत्रिका व्यवस्थित वाचायची आहे आणि प्रश्नपत्रिकेचा सराव करायचा आहे एक जीवाने अविवेकपूर्ण उत्तर दिया गलत दो दात घमंडी थे सही कृति क्रमांक तीन निम्नलिखित कथनों को क्रम अनुसार लिखिए दो अंकों के लिए है देखिए यहाँ चार कथन दिए हुए है आपको उनका योग्य क्रम लगाना है चार कथनों में से पहला कथन आएगा शक्तिशाली दाँत भी आखिर अपनी हार क्यों मानने लगे दूसरा कथन आएगा जीव ने दांतों के घमन को चूर करते हुए चेतावनी दी तीसरा कथन आएगा घमंडी दांत अब निरुत्तर थे और चौथा कथन आएगा घमंडी दातों ने आखिर जीप को लोहा मान लिया कृति क्रमांक चार शब्द संपदा परिच्छेद में प्रयुक्त भावाचक संज्ञा ढूंढ कर लिखे एक अंक के लिए है प्रयुक्त भावाचक संज्ञा है हार कड़ापन कविता विनम्रता कृति क्रमांक पांच परिच्छेद में प्रयुक्त प्रत्युक्त शब्द ढूंढ कर प्रत्यय अलग लिखिए एक अंक के लिए है शक्तिशाली शक्ति अधिक शाली दूसरा है विवेकपूर्ण विवेक अधिक पूर्ण कृति क्रमांक स्वमत अभिव्यक्ति दो अंकों के लिए है घमंड मनुष्य का शत्रु है इस विषय पर अपने विचार लिखिए आगे है पद्य विभाग निम्नलिखित पद्यांश पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए देखिए यह पद्यांश दिया हुआ है आपको वह पढ़ना है और आगे की कृति आपको पूर्ण करनी है कृति क्रमांक एक कृति पूर्ण कीजिए एक अंक के लिए है इन बातों में अलग होकर भी हम सब एक है धर्म में भाषा में कृति क्रमांक दोन उत्तर लिखिए खुदा और भगवान बसता है यहाँ उत्तर जरे जरे में कण कण में कृति क्रमांक तीन विधानों के सामने सत्य असत्य लिखिए दो अंकों के लिए है यह प्रश्न पहला विधान विविध रंग करते नहीं सबको एक असत्य दूसरा विधान प्यार नगद का काम है रहना नहीं उधार सत्य कृति क्रमांक चार पद्यांश प्रयुक्त विलम्ब शब्दों की जोड़िया लिखिए एक अंक के लिए नगद उधार एक अनेक कृति क्रमांक पांच पद्यांश में प्रयुक्त विशेषण ढूंढ कर लिखिए प्रयुक्त विशेषण है विविध अनेक अलग एक कृति क्रमांक 6 प्रति स्वमत अविवेकती भारत की विविधता में एकता है इसे स्पष्ट कीजिए उत्तर भारत विविधता से परिपूर्ण देश है इसके विभिन्न भागों निवासियों तथा संस्कृतियों में बहुत अंतर है कुछ प्रदेश तप्त एव शिशक है तो कुछ अत्यंत ठंडे कहीं वर्षा की अधिकता है तो कहीं नितांत अभाव तमिलनाडु पंजाब और असम के निवासियों को देखकर कोई उन्हें एक ही देश का निवासी नहीं मान सकता इन सभी विविधताओं के बावजूद संपूर्ण भारत एकता के सूत्र में बंधा है यहाँ के विभिन्न धार्मिक स्थलों पर सभी भारतवासी जाते हैं सभी प्रांतों में सभी प्रांतों के निवासी रहते हैं और वही का भोजन रहन सहन भाषा आदि अपना लेते हैं यहाँ का हर निवासी चाहे वह किसी भी धर्म जाति समुदाय या प्रांत का हो स्वयं को भारत माता की संतान समझता है भारत माता हमारी माँ है इस भावना ने हमें एकता के सुदृढ़ सूत्र में बांध रखा है आगे है व्याकरण सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए दो अंकों के लिए है निम्नलिखित वाक्यों से रेखांकित शब्दों के भेद पहचान कर लिखिए एक राजकुमार जी प्रयाग में रहते थे स्थान प्रयाग दो मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है प्रेम भाव दो भेद पहचान कर लिखिए जो जीतेगा उसे इनाम मिलेगा संबंधवाचक सर्वनाम दूसरा माँ क्या कर रही है प्रश्नार्थक सर्वनाम तीसरा प्रश्न रेखांकित व विशेषण शब्दों के भेद पहचान कर लिखिए एक अंक के लिए है एक नया ठेकेदार ईमानदार था ईमानदार गुणवाचक विशेषण दो हर तीसरे दिन नाखून बढ़ जाते हैं तिसरे संख्यावाचक विशेषण पहा विद्यार्थी मित्रांनो या ठिकाणी आपण इयत्ता आठवीच्या वर्गाची हिंदी वीडियो वीडियो ला ला या विषयाची द्वितीय घटक चाचणी प्रश्नपत्रिका उत्तरांसहित अभ्यासली व्हिडिओ आवडल्यास व्हिडिओला लाईक करा आणि चॅनलला सबस्क्राईब करून ठेवा जेणेकरून यापुढचे जे नवनवीन शैक्षणिक व्हिडिओ मी यूट्यूबवर टाकेन त्याची नोटिफिकेशन अगोदर तुमच्यापर्यंत पोहोचेल